हाँ जी, अस बंदा रखा है अपना जी पट्ठियां वास्ते ते जवी कट हो रही है। ते अल्लाह भला करे ना अपना जवी का बी पक्या पिया ते इहदे नाल दुध की पैदावार ज़्यादा होंदी है। ते हरा सीगा पट्ठे हुण सुक गए आ क्योंकि धुप की वजह तो मौसम चेंज हो गया इस करके। ते आ नाल फसल आ जी एक हुंदा कमाद ते आ कमाद तो नहीं आ ये आ कमादी ते ये इन्हां लोकां ने ना अपने साइडां ते लगा रखी है वट्टां ते इहदे नाल ना आ देखो सही फसल आ। इनू कट के ते डंगरां नू कमाद का वेट होंदा बहुत ज़्यादा। साल बाद फसल होनी कमाद की आ जल्दी तैयार हो जाती है तो दोबारा फिर भी हो जाती है। ये सारी ना लगा रखी साइडां ते देखो। और देखो परिंदे अपने घरां जा रहे हैं, शाम का टाइम हो गया, सूरज ग्रूप होने वाला। देखिए जी मौसम साफ है, शाम का टाइम है और ये सुबह के लिए ना जानवरों के लिए चारा तैयार कर रहे हैं। और गंदम भी अभी ऐसे ही कटाई अभी नहीं हो रही, इस तरफ तो थोड़ा सा स्लो है ये काम कटाई का क्योंकि कटाई वाले नहीं आ रहे इधर। और इस तरफ लगे हुए हैं, ये देखें इस तरफ ना मैंने काट के बांध रहे हैं और अपनी मर्जी मस्ती के साथ लगे हुए हैं, बातें कर रहे हैं, हंस रहे हैं। और ये देखें ये इधर गांव है, पुरसकून जगह जिसको कहते हैं ना एक गांव में होती है जहाँ पर लोग एक दूसरे का एहसास प्यार मोहब्बत से रहते हैं। ये जी देखें ये हमारे दोस्त आ रहे हैं मिलने के लिए, हमें वहाँ से देख के आए हैं हमें। ये देख जानवर अपने घरों को वापसी जा रहे हैं, ये देख के हमें आया वहाँ से। सारा दिन इसका काम आवारागर्दी का है, कभी इधर कभी उधर। भाई नुमान किधर है? इसको हम प्यार से बोलते हैं स्कूटर। इसके काम बहुत तेज़ी हैं, जो काम करता है बहुत फास्ट करता है और इसकी एक दौड़ बहुत ज़्यादा है। भाई नुमान भी आ रहा है। नहीं आ रहे। ये देखिए जी यहाँ से एक क्या नुमाइंदार होगा, देखिएगा ज़रा गौर से। वो देखिए ये जो आ रहा ये हमारा साहब है। साहब है जी, हमारा साहब है। डोगी किधर है? सैको फॉर्म पे साइको काट लिए हैं, आपका वेट कर रहे हैं। जा रहे हैं घर ही जा रहे हैं। मौज मस्ती में लग रहे हैं दोनों, एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते हैं। जी भाई कहाँ से घूम फिर कर आ रहे हैं आज? मास्टर साहब के भट्टे पे गए थे। क्या करने? वो उनकी जगह देखने जहाँ बच्चे हम बाद में ले शिफ्ट करेंगे। वहाँ पर फॉर्म बनाना, डेयरी फॉर्म बनाना, जहाँ पर जगह देख के हैं। वो जगह देख के आए, जगह डिसाइड हो गई है, कसाई से मिल के आए, वहीं पे होगा सारा काम। कसाई से मिल के आए। चलें सही हो गया।